गाइस आप लोगों ने YouTube पे बहुत सारी चैलेंजिंग वीडियो को देखा होगा, लेकिन आज का चैलेंज इतना ज्यादा पावरफुल है कि शायद ही कुछ ही पर्सन इस चैलेंज को पूरा कर पाएंगे। जैसा कि इस चैलेंज में आपको कुछ फोटो को दिखाया जाएगा, पंछियों का फोटो होगा और उन पंछी के ऊपर एक भी पंख नहीं होगा, बिल्कुल इस प्रकार से। और आपको कमेंट में बताना है कि वो कौन सी पंछी है और साथ में वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ही करना है। ओके, तो लेट्स गो। देखिए ये कौन सी पंछी है, अगर पता है तो कमेंट में बताओ। आई थिंक मुझे पता है। और ये भी कौन सी पंछी है, अगर आपको पता है तो कमेंट में बताओ। ओ यार, ये कौन सी पंछी है, मुझे नहीं पता। अगर पता है तो कमेंट में बताओ और चैनल को सब्सक्राइब कर देना।